Hello students, a very very good morning to all of you. Welcome to my channel. This is a very important class on minor writers of Victorian era. Pali, Kankan, Nazreen, Pavitra, Jashoda, Jyoti, good morning, welcome. So aaj hum kuch minor writers ki baat karne ja rahe hain. So this class will not be so long because minor writers ke kam hi work hai, but yes, some of the information are definitely important jisko aaj hum cover kar. So today we will discuss four minor writers of Victorian era. Okay. So before starting, I want to give you a brief introduction about myself. My name is Vrishti Mukherjee. I have qualified NTA UGC NET exam in English literature 3 times and have also qualified West Bengal SET examination. I have 1 year of teaching experience. Moreover, I have also topped in NPTEL online course from IIT Madras 3 times. So that is all about myself. Hello Supriyo, Jyoti, Cherry, good morning, welcome. So जो भी students video को देख रहे हो please एक बार like and share कर देना ताकि और भी student join कर सके. This is the link of my Telegram channel. I have also posted the link in the description box. So जिन्होंने भी join नहीं किया है वो जरूर join कर लो to get notifications of all important classes. And also if you have any doubts, any queries related to the content or any kind of question, so you can ask me there. Hello Anamika ji, good morning, welcome. So don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel so that many more new learners can join. So these are the timings of the classes: Monday to Friday 2 classes and Saturday Sunday 1 class. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notifications. ओके तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास. तो पहला राइटर जिसकी हम बात करने जा रहे हैं दैट इज चार्ल्स रीड. 1814 से 1884 तक टाइमलाइन चार्ल्स रीड. सो माइनर राइटर के वर्क से मतलब क्वेश्चन जो आते हैं दैट इज नॉट वेरी डीपली किसी नॉवेल किसी वर्क से क्वेश्चन नहीं आते हैं बट कभी कभी मैचिंग में दे देता है इनका वर्क एंड ऑथर के साथ मैच करने का इस टाइप का जो चीज है तो इसीलिए थोड़ा बहुत इम्पॉर्टेंट है. सो दैट इज व्हाई मैंने बताया कि आज का क्लास छोटा ही होने वाला है तो हम कुछ ही इम्पोर्टेंट वर्क्स की आज बात करेंगे. हेलो विकास, गुड मॉर्निंग, वेलकम. सो चार्ल्स रीड का टाइम लाइन है 1814 से 1884 तक. सो वेरी शॉर्ट लिव्ड पर्सन. So Charles Reed, he was born at Epsden, Oxfordshire, on 8th June 1814. He studied at Magdalen College, Oxford, and he began his literary career as a dramatist. But dramatist drama के लिए वो famous नहीं थे, वो famous थे novels के लिए. ठीक है. तो first work उन्होंने मतलब drama लिखने से start किया है. So पहला comedy, first play और first comedy was the Ladies Battle. The Ladies Battle was the first comedy written by Charles Reed. And another एक बहुत ही important comedy था that is Masks and Faces, which is a 2-act comedy. Masks and Faces 2-act comedy. And then he moved on to novel as his career option. तो novel की field में उनका जो पहला novel था that is Peg Woffington, published in 1853. Peg Woffington, ठीक है. तो detail में question नहीं आते हैं but yes, title याद रखना Peg Woffington 1853, which is the debut novel of Charles Reed. एंड नॉवेल से भी पहले उन्होंने दोनों ड्रामा लिखा था द लेडीज बैटल एंड मास्क एंड फेसेस. तो मास्क देख करके हमको ज्यादा से ज्यादा बेन जॉनसन के नाम याद आते हैं तो आपको कंफ्यूज करने के लिए ही दिया जा सकता है एग्जाम में. सो इट इज चार्ल्स रीड एंड ही ऑल्सो मेड, दिस इज इम्पॉर्टेंट, ही ऑल्सो मेड द स्टेज एडाप्टेशन ऑफ पेरिग्रीन पिकल बाय टोबियस मॉलेट. हमने अभी नॉवेलिस्ट की बात नहीं की है तो इन हेनरी फील्डिंग, टॉबियस मॉलेट एंड सैमुअल रिचर्डसन एंड लॉरेंस स्टर्न, इन 4 नॉवेलिस्ट को कहा जाता है फोर ग्रेट ग्रेटेस्ट नॉवेलिस्ट. ठीक है, मतलब इन चारों को फोर फादर्स माना जाता है ऑफ नॉवेल. तो चारों को एक साथ हम ग्रुप करके कहते हैं कि रिचर्ड फील्डिंग, स्मॉलेट एंड स्टर्न.
फोर बिग ब्रदर्स आप कह सकते हो, ऐसे तरीके से उनको माना जाता है। सो यस, टॉबी और स्मॉलेट का नाम आप सभी जानते हो, एडवेंचर्स ऑफ पेरिग्रिन प्रिकल, एडवेंचर्स ऑफ रॉडरिक रैंडम, दीज आर ऑल सम इम्पॉर्टेंट पिकारेस्क नॉवल। मैंने थोड़ा सा शायद बात की थी इम्पॉर्टेंट पिकारेस्क नॉवल की क्लास में, बट एज ए राइटर मैंने इन डिटेल नहीं पढ़ा है, तो डोंट वरी, उसके ऊपर भी मैं क्लासेस लेकर आऊंगी। पहले विक्टोरियन एज का जितने भी राइटर है वो मैं कंप्लीट कर लूँ उसके बाद। सो ऑल्सो मेड अ स्टेज एडेप्टेशन ऑफ पेरीग्रीन पिकल बाय टॉबियस स्मॉलेट, सो दिस इज इम्पॉर्टेंट। हाँ, फोर व्हील्स, यस फोर व्हील्स ऑफ इंग्लिश नॉवल। हाँ, व्हील वर्ड याद नहीं आ रहा था, थैंक यू नजदीन। सुप्रभात सुष्मिता, गुड मॉर्निंग। सो ऑल्सो मेड अ स्टेज एडेप्टेशन ऑफ पेरीग्रीन पिकल बाय टॉबियस स्मॉलेट, दिस इज इम्पॉर्टेंट। ओके, गुड मॉर्निंग प्रियंका। अच्छा, ज्योति कह रहे वेट, अच्छा ठीक है ज्योति, वेट कर रही हूँ। मैं स्लाइड चेंज नहीं कर रही हूँ, जब हो जाए तब बताना। गुड मॉर्निंग, तो जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हो प्लीज एक बार लाइक एंड शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट ज्वाइन कर सके। ओके, अच्छा ज्योति हो गया। ओके चलो, तो हम आगे बढ़ते हैं। ऑल्सो मेड अ स्टेज एडेप्टेशन ऑफ पेरीग्रीन पिकल बाय टॉबियस स्मॉलेट। अच्छा, नेक्स्ट उनके जो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट वर्क है, मतलब कंपैरेटिवली इम्पोर्टेंट, दैट इज द क्लॉयस्टर एंड द हर्थ, पब्लिश्ड इन 1861, द क्लॉयस्टर एंड द हर्थ। ये सबसे इम्पोर्टेंट वर्क है, बट नॉट सो इम्पोर्टेंट, यस मतलब प्लॉट के डीप लाइन से क्वेश्चन कम ही आएगा, लेकिन हाँ टाइटल याद रखना, क्लॉयस्टर एंड द हर्थ, पब्लिश्ड इन 1861, दिस इज इम्पॉर्टेंट। एंड फर्स्ट पब्लिश्ड एज अ सीरियल इन द मैगजीन वंस अ वीक, वंस अ वीक मैगजीन का नाम था, अंडर द टाइटल अ गुड फाइट। सो ओरिजिनल टाइटल वॉज अ गुड फाइट, जिस टाइटल से ये पब्लिश हुआ था। हेलो सरस्वती, गुड मॉर्निंग, वेलकम। जिस टाइटल से ये पब्लिश हुआ था, ठीक है, क्लॉयस्टर एंड द हर्थ, वेरी इंपॉर्टेंट नॉवल ऑफ चार्ल्स रीड। तो फर्स्ट पब्लिश्ड एज अ सीरियल इन द मैगजीन, मैगजीन का नाम भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, वंस अ वीक, तो यहाँ पर बताई दे रहा है कि हफ्ते में एक दिन ही मैगजीन आएगा। सो वंस अ वीक इज द नेम ऑफ द मैगजीन, एंड जहां पर ये नॉवल पब्लिश हुआ था, नॉवल का टाइटल उस टाइम था अ गुड फाइट, दिस वॉज द ओरिजिनल टाइटल। नाउ क्या है इसके बारे में, क्लॉयस्टर एंड द हर्थ, इट एक्चुअली टॉक्स अबाउट द स्टोरी ऑफ द फादर ऑफ इरास्मस। इरास्मस मतलब डेसिडेरियस इरास्मस, सॉरी डेसिडेरियस इरास्मस, द फेमस फिलोसोफर, जिसके नाम आपने सुना है। तो इरास्मस के फादर के ऊपर ये एक स्टोरी है, दो मतलब टोटली ट्रू नहीं है, बट मतलब ट्रू इन द सेंस की रियलिटी बेस्ड नहीं है, इट इज हाफ रियलिटी हाफ फिक्शनल। तो बेसिकली यहाँ पर जो कैरेक्टर की, मेन कैरेक्टर की बात है, दैट इज द फादर ऑफ डेसिडेरियस इरास्मस। सो यस, हाँ, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि इरास्मस के ऊपर, इरास्मस के फादर के ऊपर उन्होंने ये बुक लिखा। एंड मेन प्रोटैगनिस्ट का नाम था जेराड, जेराड इज द नेम ऑफ द प्रोटैगनिस्ट। प्लॉट लाइन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, प्लॉट लाइन से कभी मैंने कोई क्वेश्चन नहीं देखा, इसलिए मैं नहीं बता रही हूँ, बट दीज आर सम लिटिल डिटेल्स जिससे आपका क्वेश्चन आ सकता है। हाँ, प्ले 1868, यस उन्होंने कई सारे प्लेज लिखी हैं, बट मैंने बस आपको फर्स्ट प्ले बताया। एंड मेनली ही इज फेमस एज अ नॉवेलिस्ट, तो क्लॉयस्टर एंड द हर्थ उनके वर्क में से इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, दैट इज, इट इज नेवर टू लेट टू मेंड, पब्लिश्ड इन 1856, दिस इज ऑल्सो अ नॉवेल, ठीक है। इट इज नेवर टू लेट टू मेंड, वेरी इंटरेस्टिंग टाइटल। तो चार्ल्स रीड के नॉवेल का यही फीचर है कि टाइटल बहुत लंबा लंबा होता है, इससे आप थोड़ा सा गेस कर सकते हो कि इसी टाइप का टाइटल अगर है तो मे बी रिटन बाय चार्ल्स रीड, ठीक है। सो इट इज नेवर टू लेट टू मेंड, पब्लिश्ड इन 1856 एंड ऑल्सो अडॉप्टेड इनटू अ प्ले। इस नॉवेल का भी उन्होंने ड्रामा वर्शन लिखा था, बट ड्रामा वर्शन इज नॉट सो फेमस। तो क्या है इसके प्लॉट लाइन, इट टॉक्स अबाउट द बैड कंडीशन ऑफ द प्रिजन्स। नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट, मैंने आपको बताया कि विक्टोरियन एज में काफी पॉपुलर था प्रिजन रिलेटेड वर्क, जिसको हम न्यूगेट फिक्शन, मैंने आपको बताया था न्यूगेट क्राइम फिक्शन। तो जहां पर न्यूगेट प्रिजन इज वेरी नोटोरियसली फेमस फॉर द क्रिमिनल्स एंड
उस टाइम में क्रिमिनल को एक बड़ा एडवेंचरस तरीके से, एडवेंचरस हीरो के तरीके से प्रेजेंट किया जाता था, बट जो बाद में बहुत सारे राइटर्स ने सैटराइज किया है। तो उसी टाइप में, मतलब प्रिजन एरिया, प्रिजन का कंडीशन, ये बहुत ही पॉपुलर चीज था इन लिटरेचर ऑल्सो एंड इन सोसाइटी। तो न्यूगेट फिक्शन उस टाइम में बहुत ही हाइट, एक हाइट पर चल रहा था। सो यहाँ पर इट इज नॉट प्रॉपरली न्यूगेट फिक्शन, बट यहाँ पर वो उसी प्रिजन की बात कर रहे हैं, चार्ल्स रीड, द बैड कंडीशन ऑफ द प्रिजन्स। एंड ही ऑल्सो टॉक्स अबाउट द ट्रीटमेंट ऑफ क्रिमिनल। सो मेन पर्पस इज टू रिफॉर्म द प्रिजन सिस्टम एंड द ट्रीटमेंट ऑफ द क्रिमिनल्स। तो चार्ल्स रीड कह रहे हैं कि इट इज वेरी फॉल्टी सिस्टम, तो उनको सही करना है। हेलो सुमन, गुड मॉर्निंग, वेलकम। उनको सही करना है इस प्रिजन सिस्टम को, क्रिमिनल के ऊपर जो ट्रीटमेंट चल रहा है उसको सही करना है। जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, दिस इज नॉट ट्रू। तो इस पूरे के पूरे प्रिजन सिस्टम को, मतलब सिस्टम ऑफ जस्टिस, सिस्टम ऑफ पनिशमेंट जो भी कहो, उसको रिफॉर्म करना है। तो इसी पर्पस से उन्होंने लिखा था, इट इज नेवर टू लेट टू मेंड। सो ये कॉन्टेक्स्ट याद रखना कि इट इज टॉकिंग अबाउट रिफॉर्मेशन ऑफ प्रिजन। पहली बार विक्टोरियन एज में कोई राइटर ये कह रहा है कि प्रिजन को रिफॉर्म करना है या फिर क्रिमिनल ट्रीटमेंट को और बेहतर बनाना है, ठीक है, और उसको स्ट्रिक्ट करना है। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। एंड दिस पर्टिकुलर वर्क इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इंस्पायर्ड ब्लैक राइटर, ब्लैक राइटर जिसका नाम था जैक ब्लैक, ठीक है, जैक ब्लैक वॉज द नेम ऑफ द राइटर, जो ब्लैक राइटर था, निग्रो राइटर था। सो इंस्पायर्ड ब्लैक राइटर जैक ब्लैक टू राइट हिज ओन वर्क यू कांट विन इन 1926। बहुत बार, मतलब मॉडर्न एज के एकदम एंड में, दिस ब्लैक राइटर गेट्स इंस्पायर्ड बाय चार्ल्स रीड्स वर्क एंड ही रोट यू कांट विन। वो भी इम्प्रिजन थे, तो प्रिजन के अंदर बैठे बैठे उन्होंने ये वर्क लिखा था, यू कैनॉट विन। एंड इसका इंस्पिरेशन था दिस नॉवेल, इट इज नेवर टू लेट टू मेंड, पब्लिश्ड इन 1856। तो कई सारी इंपॉर्टेंट चीजें इसके साथ एसोसिएटेड है, तो आप ये याद रखना। बट नेवर एवर माइनर राइटर्स के नॉवेल के प्लॉट लाइन के ऊपर या फिर कैरेक्टर बेस्ड क्वेश्चन बहुत कम आए हैं, इसलिए मैं प्लॉट लाइन आपको नहीं बता रही हूँ, एसोसिएटेड और जो भी फीचर है वो मैं बता रही हूँ। अच्छा, राइटर नेम ऑफ दिस वर्क, हाँ सुमन, राइटर का नेम है चार्ल्स रीड, चार्ल्स रीड। टुडे हम माइनर विक्टोरियन राइटर्स की बात कर रहे हैं। सो ये पहला राइटर है जिनको हमने चूज किया, चार्ल्स रीड, एंड दिस इज द सेकेंड नॉवेल ऑफ चार्ल्स रीड, इट इज नेवर टू लेट टू मेंड। ओके, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट थिंग। तो और भी उनके कुछ वर्क है, बस ये बस आप टाइटल याद रखना, टाइटल बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखो ये सम टाइटल्स ऑफ चार्ल्स रीड्स नॉवेल बिकम प्रोवर्ब ऑल्सो। फॉर एग्जाम्पल, दिस इज ऑल्सो अ प्रोवर्ब, द कोर्स ऑफ ट्रू लव नेवर डिड रन स्मूथ, दिस इज ऑल्सो अ ट्रू सॉरी दिस इज ऑल्सो अ प्रोवर्ब, ठीक है। तो इट इज द टाइटल ऑफ अ नॉवल रिटन बाय चार्ल्स रीड 1857, ऑटोबायोग्राफी ऑफ ए थीफ 1858, दिस इज द ओनली ऑटोबायोग्राफिकल वर्क बाय चार्ल्स रीड, अ टेल ऑफ मिडिल एजेस 1861, ग्रिफिथ गॉन्ट 1866, हार्ड कैश 1863, पुट योर सेल्फ इन हिज प्लेस 1870, दीज आर सम ऑफ द अदर वर्क्स ऑफ चार्ल्स रीड। तो डिटेल में क्वेश्चन नहीं आते हैं, बस आप टाइटल याद रखना बिकॉज टाइटल्स आर वेरी यूनिक एंड वो मैचिंग में आ सकता है। सो दीज आर सम ऑफ द वर्क्स ऑफ चार्ल्स रीड विच आर इम्पोर्टेंट। सो दैट इज अबाउट चार्ल्स रीड। नाउ वी मूव ऑन टू नेक्स्ट राइटर। ओके, तो नेक्स्ट राइटर में जाते हैं। नेक्स्ट राइटर है सैमुअल बटलर। नाउ रिमेंबर वन थिंग, सैमुअल बटलर, अच्छा ज्योति कह रहे मैम वेट, ओके सो हाँ ठीक है आप लिख लो। तो सैमुअल बटलर, सैमुअल बटलर मतलब दिस सैमुअल बटलर इज नॉट दैट सैमुअल बटलर हु रोट हुडिब्रस, ठीक है, वो बहुत पहले की बात है। लेकिन विक्टोरियन एज में एक और सैमुअल बटलर है, इसलिए मैं कह रही हूँ आप कंफ्यूज मत होना। सो सैमुअल बटलर हु रोट हुडिब्रस हु इज अ डिफरेंट पर्सन, एंड यहाँ पर जो जिस सैमुअल बटलर की बात हो रहा है, दैट इज द ऑथर, ही इज द ऑथर ऑफ द वे ऑफ ऑल फ्लैश, ठीक है, 1835। तो मतलब यहाँ पर वो सैमुअल बटलर नहीं है, तो मतलब नाम सेम है बट एज डिफरेंट है, वो एकदम पहले की बात है।
ठीक है. सो रिफॉर्मेशन के टाइम में खुद इब्रास वाला सैमुअल बाटलर थे, एंड यहाँ पर बात हो रही विक्टोरियन एज का, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड किया है. यस, 1835 टू 1902, दिस इज द टाइम लाइन ऑफ दिस सैमुअल बाटलर हु बिलोंग टू विक्टोरियन एज. यस, तो इसकी हम बात करने जा रहे हैं, सैमुअल बाटलर. So Samuel Butler was born on 4th December 1835 in Langer, Nottinghamshire. Yes. हाँ सुप्रियो, so don't get confused. अगर exam में मतलब option में आए तो ध्यान से करना. तो 1835 ये timeline याद रखना. 1835 से जो Samuel Butler है that is absolutely Victorian age में ही आते हैं, आप जानते हो. So born on 4th December 1835 in Langer, Nottinghamshire. Studied at Shrewsbury and then at St. John's College, Cambridge. So, Samuel Butler is very, very notoriously famous because of his controversial sexuality. So, he also has a heterosexual relationship and also has homosexual relationship. So, he is very controversial in that sense, but he remained unmarried throughout his life. So, that is why वो बहुत चर्चे की विषय था उस टाइम में. मतलब वेरी गुड टॉपिक फॉर गॉसिप, ठीक है. सो इसलिए वो फेमस था उस टाइम. एंड ही रोट टू वेरी इंपॉर्टेंट वर्क, आरहॉन एंड आरहॉन रिविजिटेड, 1872 आरहॉन, एंड उसका ही सीक्वल है आरहॉन रिविजिटेड. सो आरहॉन जिसने लिखा एंड हुदिब्रास जिसने लिखा, दोनों राइटर अलग है बट नाम सेम है, ठीक है. सो यस, उनका ये दोनों ही इंपॉर्टेंट वर्क है, वन इज आरहॉन एंड अनदर इज द वे ऑफ ऑल फ्लैश. तो दोनों को ही हम डिस्कस करेंगे. सबसे पहले आते हैं आरहॉन में, व्हाट इज दिस. हाँ, तो आरहॉन अगर इसको हम इधर उधर करें तो देखो, वर्ड को अगर इधर उधर करो तो इस ये आते हैं नोवेयर, नोवेयर, राइट. आरहॉन को अगर इधर उधर करो तो ये आते हैं नोवेयर. Now, इसका एक सबटाइटल था ओवर द रेंज. तो बेसिकली इट इज एन एंटी यूटोपियन वर्क, ज्यादातर कहा जाता है, नॉट एग्जैक्टली डिस्टोपिया बट एंटी यूटोपियन वर्क, ठीक है, बहुत ज्यादा कहा जाता है. तो यूटोपिया का मतलब हमने देखा, यूटोपिया मीन्स नोवेयर. सो आरहॉन में भी उसी टाइप का एक लैंड की बात हो रही है. यूटोपिया इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ इमेजिनरी लैंडस्केप, आप सभी जानते हो. So, आरहॉन इज ऑल्सो दैट काइंड ऑफ अ लैंडस्केप. तो इसका सब टाइटल था ओवर द रेंज. द टाइटल एक्चुअली मीन्स नोवेयर. एंड इसका चीज क्या है, मतलब कॉन्टेक्स्ट क्या है, बेस्ड ऑन हिज ओन एक्सपीरियंसेस इन न्यूजीलैंड वेयर ही वर्कड एज अ शीप फार्मर एंड एक्सप्लोर्ड साउथ आइलैंड. तो उनके खुद के जो ट्रैवल हिस्ट्री है उनके ऊपर बेस करके, हाँ यस, पैलिंड्रोम. तो उनके ऊपर बेस करके ये था कि बेस्ड ऑन हिज ओन एक्सपीरियंसेस इन न्यूजीलैंड वेयर ही वर्क एज अ शीप फार्मर एंड एक्सप्लोर्ड साउथ आइलैंड. हाँ, इट इज नॉट एग्जैक्टली पैलिंड्रोम. शुभियो, पैलिंड्रोम में होता है कि इधर से आप डायरेक्टली पढ़ो तो वही आएगा, लेकिन यहाँ पर डायरेक्टली नहीं आ रहे, थोड़ा सा इधर उधर करना पड़ रहा है, पार्टली पैलिंड्रोम कह सकते हो, ठीक है. अगर यहां से हम पढ़ना स्टार्ट करें तो ये नोवेयर नहीं आएगा, यहां से नो लेना होगा, डब्ल्यू एच को थोड़ा इधर उधर करना होगा एंड देन आएगा. बट पैलिंड्रोम में क्या होता है कि डायरेक्टली आप किसी वर्ड को लिख रहे हो एंड उल्टा से आप उसी ऑर्डर में अगर उसको पढ़ो तो वो वर्ड सेम आएगा, आई थिंक सो. ओके, सो हाँ, पार्टली पैलिंड्रोम, यस. So, it is based on his own travel experience in New Zealand where he worked as a sheep farmer and explored South Island. Now, the novel opens with the discovery of आरहॉन. आरहॉन is that kind of a utopian land जिसको discover कर रही a group of people. And it is the first book to talk about artificial intelligence. उस time में, Victorian age के time में, तभी modern age भी नहीं आए, but उन्होंने Victorian age में ही उन्होंने artificial intelligence की बात की, जो हम आज के ज़माने में देख रहे हैं. So that is why very important, मतलब very advanced level of work. So आरहॉन एंड उसके बाद उसका sequel आते हैं आरहॉन रिविजिटेड. आरहॉन रिविजिटेड उतना important नहीं है. आरहॉन के बारे में these are the details जो कि याद रखना है. Over the range is the subtitle, ये PYQ में आया है एक दो बार. Yes, murder red rum, हाँ right. Nowhere means था, अच्छा
Okay, so yes, over the range. Okay, next novel पे जाते हैं. Next is The Way of All Flesh. This is very important work of Samuel Butler. The Way of All Flesh, published in 1903. So it is a semi autobiographical novel. And ये novel का जो main protagonist है वो इतना famous था कि उसको Ernest Pontifex नाम था उस प्रोटैगनिस्ट का. तो इस नॉवेल को भी कभी कभी अर्नेस्ट पॉन्टिफेक्स कहा जाता है. बट दिस इज नॉट द टाइटल, दिस इज एक्चुअली द नेम ऑफ द प्रोटैगनिस्ट ऑफ द नॉवेल. लेकिन नॉवेल इतना फेमस हुआ था उस टाइम में कि प्रोटैगनिस्ट के नाम से ही नॉवेल को जाना जाता है. इट सैटराइजेस द हिपोक्रेसी ऑफ विक्टोरियन इरा. तो एक काइंड ऑफ सोशल नॉवेल आप कह सकते हैं. द टाइटल इज टेकन फ्रॉम द बाइबल. तो क्या है, ओवरटोन पॉन्टिफेक्स इज द नरेटर एंड अर्नेस्ट पॉन्टिफेक्स इज द प्रोटैगनिस्ट. तो पॉन्टिफेक्स फैमिली की बात हो रहा है यहाँ पर. उसी फैमिली का एक पर्सन नरेटर है एंड वो दूसरे पर्सन की ऊपर बात कर रहे हैं. सो अर्नेस्ट पॉन्टिफेक्स इज द मेन कैरेक्टर. तो क्या हो रहा है कि थोड़ा सा हम प्लॉट लाइन देख लेते हैं बिकॉज दिस इज इंपॉर्टेंट. सो अर्नेस्ट पॉन्टिफेक्स इज द सन ऑफ थियोबोल्ट एंड क्रिश्चिना. Theobald and Christiana are the names of his parents. Now Theobald is a minister. Minister मतलब उसको forcibly minister बनाया दिया गया. And Christiana is the daughter of a clergyman. तो ऐसे एक family का बच्चा था Ernest Pontifex. Now Ernest also initially becomes a clergyman when he was studying at university. University level में ही वो एक बहुत अच्छे से बहुत famous clergyman बन गया था. Now he wants to revive the Church of England in a new way, but he is disillusioned. तो मतलब that is why it is satirizing the hypocrisy of Victorian society, including the church. तो वो बहुत ही एक ऑनेस्ट क्लर्जीमैन बना. एंड अर्नेस्ट का ये एम था कि देखो नाम ही उसका है अर्नेस्ट, मतलब वो अर्नेस्टली किसी चीज को करने के लिए वो एफर्ट दे रहा है. दैट इज व्हाई अर्नेस्ट. तो मतलब उसका क्या एम था कि चर्च ऑफ इंग्लैंड को रिफॉर्म करना, उसको नई तरीके से सजाना. बिकॉज ही हैज रेड बाइबल वेरी डीपली. तो उनका ये मानना था कि बहुत सारे जो प्रैक्टिसेस चल रहे हैं इसके अंदर दैट इज अगेंस्ट बाइबल. ठीक है, तो बाइबल में ऐसा लिखा नहीं है बट वो कर रहे हैं इन द नेम ऑफ रिलीजियन. तो इन सबको दूर करके एक टाइप का प्रॉपर रिलीजियस चर्च बनाने का उन्होंने प्लान किया. एंड बेसिकली उनका जो मेन प्लान था कि उस टाइम में आप सभी जानते हो कि चर्च करप्शन के कारण क्या होता था कि लोगों के पास से ब्राइब लिया जाता था सो दैट दे कैन बी पार्डन्ड एंड दे कैन बी ट्रांसफर्ड इनटू हेवन. तो जैसे हमने अगर आपको कैंटरबरी टेल्स याद है तो कैंटरबरी टेल्स में हमने पार्डनर की कैरेक्टर देखा, राइट. तो वो भी क्या करते थे, पार्डनर एक्चुअली सेल्स पार्डन्स, वो पार्डन सेल करते थे ताकि मतलब कुछ मुझे पैसा दो उसके बदले में मैं तुम्हें माफ कर दूंगा एंड देन यू कैन गो बैक टू हीवन. इसी टाइप का एक कॉन्सेप्ट. तो चर्च ऑफ इंग्लैंड में भी वही चीज चल रहे थे कि इट इज बिल्ट फॉर द पर्पस ऑफ कॉमन पीपल बट इट इज एक्चुअली एक्सप्लॉइटिंग कॉमन पीपल. सो अर्नेस्ट पॉन्टिफेक्स प्रोटेस्ट अगेंस्ट दैट एंड उनका ये मानना था कि इसको पूरे के पूरे जनहित के लिए बनाया जाए. ठीक है, सो दैट वॉज हिज मेन एम. बट ही इज कम्प्लीटली डिसिल्यूशन. जो अर्नेस्टी के साथ उन्होंने काम स्टार्ट किया उन्होंने वो फाइनली डिसिल्यूशन हो गया. एंड अंडर द प्रेशर ऑफ टू मच पॉवर्टी एंड थियोलॉजिकल डाउट. सो मेनी क्वेश्चन उनके अंदर में घूम रहे थे कि किस तरीके से ये मतलब मैं सॉल्व करूँ. तो कई सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस उनके दिमाग में आ रहे थे कि क्या करना सही है क्या गलत है. सो ही इज इन ट्रिमेंडस प्रेशर. नाउ दैट अंडर दैट पर्टिकुलर प्रेशर ऑफ पॉवर्टी एंड थियोलॉजिकल डाउट ही अटेम्प्ट्स अ सेक्सुअल असॉल्ट ऑन ए वुमन. नाउ वो खुद एक गलत काम कर बैठते हैं बिकॉज ही असॉल्ट्स अ वुमन विच इज अ वेरी क्रिमिनल ऑफेंस फॉर ए क्लर्जीमैन स्पेसिफिकली. इट इज एक्चुअली हिट ऑफ द मोमेंट वो ये कर रहे हैं. एंड एज अ रिजल्ट ऑफ दैट ही इज सेंट टू प्रिजन. एंड आफ्टर हिज रिलीज ही बिकम्स एन ऑथर ऑफ द कॉन्ट्रोवर्शियल लिटरेचर. सो वो बड़ा एक नोटोरियस ऑथर बन जाते हैं आफ्टर हिज रिलीज. सो दैट इज द स्टोरी ऑफ अर्नेस्ट पॉन्टिफेक्स जो इस नॉवल में है. सो द वे ऑफ ऑल फ्लैश दैट इज द टाइटल. हेलो श्रावणी, गुड मॉर्निंग, वेलकम.
ओके, थैंक यू सो मच सुमन। हाँ, मिलियन सब्सक्राइबर ये पूरे के पूरे आप सबके ऊपर डिपेंडेंट है, तो आप चैनल को जितना ज़्यादा शेयर करोगे, जितना ज़्यादा अपने दोस्तों को इसके साथ जोड़ोगे, उतना ही ज़्यादा चैनल आगे बढ़ेगा। सो इट इज़ अप टू यू, मैं मेरी काम कर रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, एंड इट इज़ अप टू यू कि आप सारी वीडियोज़ को लाइक शेयर करते रहो, चैनल को शेयर करते रहो अपने दोस्तों के साथ, ताकि और भी स्टूडेंट आ सके एंड सब्सक्राइबर भी बढ़े। ओके, थैंक यू सो मच फॉर ऑल ऑफ योर सपोर्ट। सो कमिंग बैक टू द नॉवल, दैट इज अबाउट द वे ऑफ ऑल फ्लैश। तो सैमुअल बटलर के यही दोनों इंपॉर्टेंट वर्क। नेक्स्ट राइटर पर हम बढ़ते हैं, दैट इज चार्ल्स किंग्सली, चार्ल्स किंग्सली 1819 से 1875 तक टाइम लाइन है चार्ल्स किंग्सली का। और एक राइटर आज की क्लास में है, रिचर्ड डॉटरिज ब्लैकमोर। ठीक है, सो चार्ल्स किंग्सली को थोड़ा सा देख लेते हैं। चार्ल्स किंग्सली वॉज बोर्न ऑन 12 जून 1819 इन डेवॉन, इंग्लैंड। चार्च प्रीस्ट, यूनिवर्सिटी प्रोफेसर, हिस्टोरियन एंड नॉवेलिस्ट, कई सारे उनके मतलब टैलेंट थे। ही रोट ओनली वन प्ले, दैट इज द सेंट्स ट्रेजेडी, पब्लिश्ड इन 1848। ही वॉज ग्रेटली इंस्पायर्ड बाय कार्लाइल, एंड दिस इज वन थिंग कि उन्होंने एक हिस्टोरिकल नॉवल लिखा था, वेस्ट टुवर्ड हो, दिस इज इम्पॉर्टेंट, पब्लिश्ड इन 1855, वेस्ट टुवर्ड हो। सो इट इज अ हिस्टोरिकल नॉवल सेट ड्यूरिंग द रेन ऑफ क्वीन एलिजाबेथ, एलिजाबेथन टाइम का ये नॉवल है, एंड द टाइटल इज टेकन फ्रॉम ट्रेडिशनल कॉल ऑफ बोट ऑन रिवर टेम्स। तो मतलब इसका मीनिंग क्या है कि जैसे देखो, जब भी हमको कुछ, सपोज आपको कोई गाड़ी पकड़ना है, कोई टैक्सी पकड़ना है, तो हम क्या करते हैं, हम उसे चिल्ला कर बुलाते हैं कि टैक्सी इधर आओ, राइट। सो दैट काइंड ऑफ थिंग, कि उस टाइम में क्या होता था कि टेम्स रिवर के ऊपर जितने भी बोट, जितने भी शिप्स जाते थे, तो सपोज किसी को जाना है तो वो इस टाइप से बुलाता था, वेस्टवर्ड हो, ईस्टवर्ड हो, मतलब कौन सी बोट ईस्ट के तरफ जा रहे हैं, कौन सी बोट वेस्ट के तरफ जा रहे हैं, तो मैं वहां जाऊंगा, दैट काइंड ऑफ थिंग। सो इट इज अ पर्टिकुलर क्राई जो मतलब पैसेंजर की तरफ से आता था फॉर द बोट ड्राइवर्स एंड ऑल्सो द शिपमैन। तो इसके लिए मतलब उसी टाइप से बोट और शिप को बुक किया जाता था ऑन रिवर टेम्स, तो वहां से टाइटल लिया गया वेस्टवर्ड हो, ईस्टवर्ड हो, नॉर्थवर्ड हो, दीज आर ऑल दिस काइंड ऑफ ट्रेडिशनल कॉल फॉर बोट। सो यहाँ से टाइटल लिया गया। सो इट इज द हिस्टोरिकल नॉवल रिटन बाय हिम, जो कि इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में जाते हैं। नेक्स्ट उनका एक और इंपॉर्टेंट वर्क है, दैट इज द वाटर बेबीज, पब्लिश्ड इन 1863। वाटर बेबीज एंड वाटर लैंड, आप कंफ्यूज मत होना, वाटर लैंड इज ए नॉवल बाय ब्राहम स्विफ्ट। तो वाटरलैंड बहुत ही बाद का नॉवल है, वो मॉडर्न पोस्ट मॉडर्न एज में आते हैं, बाय ग्राहम स्विफ्ट, बट वाटर बेबीज इज 1863। इट इज अ नॉवल बाय चार्ल्स किंग्सली एंड इट इज अ वेरी डाइडैक्टिक नॉवल फॉर चिल्ड्रन रिटन इन सपोर्ट ऑफ ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। हाँ, ये एक और बात है कि चार्ल्स किंग्सली, मैंने आपको विक्टोरियन एज के पहली क्लास में, इस चैनल की फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि विक्टोरियन एज में ये कॉन्फ्लिक्ट बहुत ही चल रहे थे, कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन साइंस एंड रिलीजियन। तो कुछ लोग चार्ल्स डार्विन को इंस्टेंटली सपोर्ट किया, एंड सम रिलीजियस पीपल, जो बहुत ही मतलब आप कह सकते हो कि ऑर्थोडॉक्स पीपल थे, वो ये नहीं माने कि भगवान का कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये साइंस के बेसिस पे ऊपर है। इसलिए द होल विक्टोरियन कम्युनिटी इज डिवाइडेड, वॉज डिवाइडेड इंटू टू ग्रुप्स, सपोर्टर ऑफ साइंस एंड सपोर्टर ऑफ रिलीजन, जिसको बाद में विक्टोरियन कॉम्प्रोमाइज के तरीके से हमने देखा। हाँ, तो यहाँ पर ये चार्ल्स किंग्सली जो पर्सन था, ही वॉज एक्चुअली द फर्स्ट पर्सन टू सपोर्ट डार्विन्स थ्योरी। तो जब पूरे के पूरे विक्टोरियन सोसाइटी डार्विन के अगेंस्ट में रिवोल्ट कर रहे थे कि ये उन्होंने क्या लिख दिया, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, डार्विन इज अ एंटी रिलीजियस पर्सन, इसी टाइप से बहुत क्रिटिसिज्म डार्विन को सहन करना पड़ा, तो उस टाइम में ये एक पर्सन है जिन्होंने इंस्टेंटली डार्विन को सपोर्ट किया, दैट इज चार्ल्स किंग्सली, एंड इन द सपोर्ट ऑफ डार्विन उन्होंने ये वर्क लिखा, द वाटर बेबीज। ठीक है, सो दैट इज वाई इट इज इम्पॉर्टेंट, रिटन इन सपोर्ट, जस्ट इस थ्योरी को और सपोर्ट देने के लिए उन्होंने लिखा था 1863। तो देखो, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज 1859 में पब्लिश हुआ था, जस्ट उसके कुछ ही सालों बाद उन्होंने ये वर्क पब्लिश की, ताकि ये जो डिबेट चल रहा है वो थोड़ा सा
कम हो जाए. सो डार्विन के पास खड़े रहने के लिए कोई नहीं था, बट चार्ल्स किंग्सली वॉज द ओनली मैन, नॉट द ओनली बट द फर्स्ट मैन, उन्होंने पहला इनिशिएटिव लिया था टू सपोर्ट डार्विन इंस्टेंटली. So that is why it is important. Published serially in Macmillan's magazine and it won Lewis Carroll Shelf Award in 1963. एक मतलब बहुत साल पहले उनको ये अवार्ड मिला 1963 में, Lewis Carroll Shelf Award. So it is talking about a boy Tom who is a chimney sweeper. Tom की Tom is the main character जो कि एक chimney sweeper है जिसके बारे में यहाँ पर बात हो रहा है. So that is about this work, Water Babies. So detail important नहीं है, but ये याद रखना कि ये लिखा गया था on in the support of Origin of Species by Darwin. वो एक type का didactic novel है for children. Okay. Next slide में जाते हैं. So और उनके कुछ work है. This is a very important work, East a Problem, published in 1848. ये title बहुत बार शायद आया है PYQ में, मैंने एक दो बार देखा है कि match करने में कि ये work किसका है. This is by Charles Kingsley and he has also written an autobiography, Alton Locke, subtitled as Tailor and Poet, an autobiography published in 1850. And this is important, Hypatia or New Foes with an Old Face, published in 1852. So Hypatia and Hyperion, बहुत ही पास पास नाम है तो आप मतलब कंफ्यूज मत होना. Hyperion तो किड्स का वर्क है, वो रोमांटिक एज में आते हैं. And Hypatia is the subtitled as New Foes with an Old Face, वो different work है, published in 1852. So these are some of the works written by Charles Kingsley. ओके, थैंक यू सुमन, थैंक यू सो मच. सो ये हो गया चार्ल्स किंग्सली की बात. नाउ वी मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट राइटर और एंड द लास्ट राइटर ऑफ टुडेज क्लास, दैट इज रिचर्ड डॉडरिज ब्लैकमोर. रिचर्ड डॉडरिज ब्लैकमोर 1825 से 1900 तक उनका टाइमलाइन है. बट बिफोर स्टार्टिंग ब्लैकमोर, मैं एक चीज बता दूं कि आज शाम 7:30 बजे की आपकी जो क्लास है उसमें क्या टॉपिक रहेगा. टुडे एट 7:30 PM क्लास वी विल टॉक अबाउट हेनरी जेम्स. आज हम हेनरी जेम्स की बात करेंगे, ठीक है. हेनरी जेम्स द फेमस अमेरिकन नॉवलिस्ट, तो ये छूट गया था अमेरिकन लिटरेचर की क्लास में. सो वी विल टॉक अबाउट हेनरी जेम्स. मैंने आपको पढ़ा था आर्ट ऑफ फिक्शन के बारे में, उसको भी एक बार आज हम रिविजन कर लेंगे अगेन इन दिस क्लास. And also we will talk about Henry James's important novels. So both as a novelist and as a critic, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Henry James को शाम 7:30 बजे. Okay. So coming back to Richard Doddridge Blackmore, R.D. Blackmore हम short नाम से जानते हैं. So R.D. Blackmore was born on 7th June 1825 at Longworth in Berkshire. He was the son of a Protestant clergyman and he also referred to as the last Victorian. उनको भी लास्ट विक्टोरियन कहा जाता है, ठीक है. हाँ, यस, ब्लैकमोर इज ऑल्सो नोन एज द लास्ट विक्टोरियन. दिस इज इंपॉर्टेंट. नाउ ही हैज बीन डिस्क्राइब्ड एज प्राउड, शाई, रेटिशियंट, स्ट्रांग विल्ड, स्वीट टेम्पर, सेल्फ सेंटर्ड, ऐसे करके उनका उनको डिस्क्राइब किया गया था. सो वेरी इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी, ठीक है. सो एंड ही ऑफन ही वॉज ऑफन कंपेयर टू थॉमस हार्डी बिकॉज ऑफ द रूरल सेटिंग ऑफ हिज नॉवेल्स. He studied law and worked as a school teacher and he studied at Exeter College, Oxford. Hardy के साथ उनका comparison होता है, so आप समझ रहे हो कि he is interesting and very important writer. So इसका एक ही work important है, that is Lorna Doone. Lorna Doone published in 1869. Subtitle बहुत important है, A Romance of Exmoor. Romance of Exmoor is the subtitle, Lorna Doone. Only one important work, अगर हम बात करें Blackmoor का. So, first published anonymously in 3 volume. 3 volume में ये publish हुआ था for the first time and it is based on a group of historical characters and set in the late 17th century in Devon. सेटिंग कहां पर है? डेवॉन पर है, विच इज ऑल्सो अ वेरी रूरल और अ काइंड ऑफ हाफ रूरल एरिया. जैसे हमने हार्डी के नॉवल में वेसेक्स देखा, वैसे ही. सो बेस्ड ऑन दिस ग्रुप ऑफ हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स एंड सेट इन लेट 17th सेंचुरी डेवॉन. तो मेन प्रोटैगनिस्ट का नाम है जॉन रीड, हु इज द प्रोटैगनिस्ट हु ट्राइज टू सीक रिवेंज ऑन डून फॉर हिज फादर्स मर्डर.
सो इट्स अ काइंड ऑफ रिवेंज स्टोरी. डून इज द नेम ऑफ द विलेन इन दैट सेंस. सो डून के ऊपर वो रिवेंज लेने की कोशिश कर रहे हैं फॉर हिज फादर्स मर्डर. दैट इज द स्टोरी ऑफ लॉर्ना डून. एंड सब टाइटल इज ओनली इंपॉर्टेंट, रोमांस ऑफ एक्समूर. तो बस एक ही वर्क है रिचर्ड ब्लैकमोर का. सो यस, सो दैट इज अबाउट टूडेज क्लास. आई थिंक मैंने विक्टोरियन माइनर राइटर्स की जितने भी वर्क है आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. सो अगर आपको इसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिले तो आप जरूर बताना टेलीग्राम चैनल में. सो दैट इज द एंड ऑफ टूडेज क्लास. दिस इज माई टेलीग्राम चैनल, प्लीज आप ज्वाइन हो जाओ टू गेट नोटिफिकेशन ऑफ ऑल इम्पॉर्टेंट क्लासेस. And please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel so that many more new learners can join. And these are the timings of the classes, Monday to Friday 2 classes and Saturday, Sunday 1 class. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notifications. Okay, so thank you all. Aaj ka class itna hi. Have a nice day. Milte hain hum shaam ko 7:30 baje. Bye bye.